नशा है मदहोशियाँ। तो गैस साउंड क्वालिटी इसकी बिल्कुल ही ज़बरदस्त है जी। और तो जी डस्ट वगैरह ना जाए तो इस एम्पलीफायर ने ऐसे दे रखी है जी ट्रेबल वगैरह, तो ये काफ़ी खास बात लगी मेरे को यामा कंपनी की। तो हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्पीकर बाबा में। तो आज हम आपके लिए लेके आए जी यामा कंपनी का एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टीरियो एम्पलीफायर। मॉडल नंबर है जी इसका AX496। गाइस बहुत ही पावरफुल ये स्टीरियो एम्पलीफायर है जी, और विंटेज स्टीरियो एम्पलीफायर है गाइस। कंडीशन चेक कीजिए एक बार, जबरदस्त कंडीशन में है जी। अंदर से भी बिल्कुल चमचमाती हुई कंडीशन में है और फुली ओरिजिनल कंडीशन में है, ठीक है। और बॉडी कंडीशन भी आप बाहर से देख सकते हैं, बिल्कुल टनाटन कंडीशन में है, जबरदस्त कंडीशन में है, ठीक है। बहुत ही प्यारी कंडीशन में गाइस ये स्टीरियो एम्पलीफायर हम आपके लिए लेके आए हैं, फुली ओरिजिनल कंडीशन में। और 496 गैस काफ़ी पावरफुल गैस ये मॉडल है जी। वाटेज की बात में करें, स्पेसिफिकेशन की बात में आए हम, तो वाटेज है इसकी 85 प्लस 85 वाट RMS पर चैनल, ठीक है। स्टीरियो एम्पलीफायर है 85 प्लस 85 वाट का इंटू 8 ओम, ठीक है जी। तो ये इसकी स्पेसिफिकेशन है। और साउंड क्वालिटी गाइस देख सकते हैं, यहाँ मैंने लिख रखा है जी नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर AX496, ठीक है जी। तो बहुत ही प्यारी साउंड क्वालिटी अभी सुनाई गया। तो गाइस अब चेक कीजिए बैक साइड से इसका लुक, तो बैक साइड से भी काफ़ी खूबसूरत सा लुक है जी। और सबसे पहले आपको मिलती है जी यामा का लोगो, और नीचे मॉडल नंबर मिलता है जी AX496। 230 वोल्ट में है, सबसे अच्छी बात 230 वोल्ट है, आपको कोई स्टेबलाइजर नहीं लगाना पड़ेगा। और मेड इन मलेशिया का इम्पोर्टेड सेट है। और फ़ोनो देख सकते हैं जी, फ़ोनो आपको मिलता है, काफ़ी सारे इनपुट्स मिलते हैं, फ़ोनो लगा सकते हैं जी, यहाँ पे ग्राउंड लगा सकते हैं फ़ोनो की, ठीक है। और सीडी, ट्यूनर, टेप और ऑक्स, एमडी, तो काफ़ी सारे इनपुट्स हैं, आप यूज़ कर सकते हैं, मस्त। और स्टीरियो एम्पलीफायर है तो आपको ए भी मिलता है, ठीक है। राइट स्पीकर यहाँ लगाना है, लेफ्ट स्पीकर यहाँ लगाना है, ठीक है। बाकी काफ़ी सारे लोग या ए चैनल पे बड़े स्पीकर्स लगा देते हैं, बी चैनल में छोटे स्पीकर, जब आपका जो सा मूड होता है आप ए बी करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और एसी आउटलेट्स मिलते हैं जी आपको इसमें, ठीक है। तो जैसे आप अपना कोई सीडी प्लेयर यहाँ पे लगा सकते हैं, मतलब आपको अलग अलग से एक्स्ट्रा स्विचेस मिलते हैं, तो आप यूज़ कर सकते हैं, मस्त। और कंडीशन आपको बताई दी, बहुत ही प्यारी कंडीशन आई है, चमचमाती हुई कंडीशन आई है। अंदर आपको एक भी डस्ट नहीं मिलेगी, बिल्कुल चमचमाती हुई कंडीशन में एम्पलीफायर है, ठीक है, देख सकते हैं। तो दिखाया गाइस आपको इसका ओवरऑल लुक कैसा लगा, ये जो कमेंट करें, वरना आप इसे सीधा करते हैं, स्पीकर्स वगैरह लगाते हैं, सेटअप करते हैं इसका। तो गाइस ये देख लीजिए, आपके लिए हमने इस एम्पलीफायर का सेटअप कर दिया जी। इसके साथ हमने लगा दिए जी 2 स्पीकर्स, देख सकते हैं जी। और सीडी की इनपुट में एक सीडी प्लेयर लगा दिया जी, और कंप्लीट इसका सेटअप कर दिया जी। अब आपको ये चला के सुनाते हैं, तो पावर को करते हैं जी ऑन, ठीक है जी। और ये चीज़ गाइस मेरे को इस एम्पलीफायर की बहुत प्यारी लगती है, ये देख रहे हो, जैसे कई बार बंदा बाहर होता है, अपने सिस्टम को नहीं चला पाता, तो आप इसे ढक सकते हैं, जिससे आपके एम्पलीफायर में डस्ट वगैरह नहीं जाती। तो ये चीज़ एक काफ़ी बढ़िया चीज़ दी है ये यामा वालों ने, ठीक है। तो अलग अलग सॉन्ग्स वगैरह के सेटअप कर दिया है। पहले आपको थोड़े हिंदी सॉन्ग चला के सुनाएंगे इस पे, और फिर थोड़े इंग्लिश सॉन्ग्स वगैरह चला के सुनाएंगे, और थोड़ी गजल्स वगैरह भी प्ले करेंगे, जिससे आपको एंड में इसकी साउंड क्वालिटी का एक पूरा अंदाज़ा लग जाएगा कि इसकी साउंड क्वालिटी का कितनी ज़बरदस्त है, ठीक है। तो अभी हमने स्पीकर ए चैनल में लगाया है, तो देख सकते हैं ये बेस का कंट्रोल है, ट्रेबल का कंट्रोल है, बैलेंस है, ये लाउडनेस है, तो आप यहाँ से सब एडजस्ट कर सकते हैं जी। तो अब गाइस आपको इसकी साउंड क्वालिटी सुनाते हैं, तो फटाफट से सॉन्ग प्ले करते हैं और आप आनंद लीजिएगा इस मॉडल की साउंड क्वालिटी का। गजब की साउंड क्वालिटी आ रही है गाइस, गजब की साउंड क्वालिटी, सुनिए और आनंद लीजिए। तू है नशा है मदहोशियाँ। सारी ये दूरियाँ
ख्वाबों का मिटा दे कोई, मेरे ख्वाबों। तेरे आने की जब खबर महकी, खुशबू से सारा घर महकी, शाम महके तेरे तस्वुर से। तू हर सोचता रहा तुझको, तेरी खुशबू से सारा घर महके। मुझे होश नहीं मालूम के जाना है कहाँ, ख्यालात मुझे होश नहीं। तो गाइस चला के सुनाया जी आपको ये यामा कंपनी का AX496 गाइस, बहुत ही ज़बरदस्त ये स्टीरियो एम्पलीफायर। गाइस कैसी लगी आपको इसकी साउंड क्वालिटी, ये ज़रूर कमेंट करके बताना। और गाइस बहुत ही प्यारी कंडीशन में एक तो ये एम्पलीफायर आया हुआ है, कैसा लगा ये ज़रूर कमेंट करके बताना। और साउंड क्वालिटी भी ज़बरदस्त। तो जिस किसी को भी गाइस ये परचेज़ करना हो परचेज़ कर सकते हैं। ये यामा का AX496 फुली ओरिजिनल कंडीशन में गाइस ये आपको मिलेगा। और अब आ जाते हैं भाई इसके प्राइस में। तो ये गाइस किसी को परचेस करना हो तो ये आपको मिलेगा जी 28,000 रुपीज़ का, 28,000 रुपये गाइस इसका प्राइस है। जो भी इंटरेस्टेड हो वो हमसे संपर्क कर सकते हैं जी। कॉन्टैक्ट नंबर आया है जी हमारा 9310741161। तो इस पर कॉल करके मैसेज करके गाइस आप इसे परचेज़ कर सकते हो। ऑल इंडिया शिपिंग भी अवेलेबल है। अगर आप इसे कहीं कुरियर करवाना चाहते हो कुरियर करवा सकते हो। अगर आप हमारे यहाँ विजिट करके यहाँ से लेके जाने चाहते हो तो यहाँ से भी लेके जा सकते हो। अगर आप कहीं दूर स्टेट में कहीं रहते हो तो जो कुरियर का खर्चा लगेगा वो आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो जो भी इंटरेस्टेड हो संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर 9310741161। तो ऐसे गाइस इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल स्पीकर बाबा को सब्सक्राइब करें। अपने यार दोस्तों में हमारी वीडियोस को शेयर करते रहा करें और ऐसे ही अपना गैस अपना प्यार बनाए रखे। और अब गैस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।